Now we come to the second line. Not one kneels to another, nor to his kind that live thousands of years. Not one is respectable or unhappy over the whole earth. So they show their relations to me, and I accept them. They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possessions. I wonder where they get those tokens. Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? Now, what happens? The poet here in the second stanza is trying to explain that he says that animals are satisfied with their conditions and they do not run madly after worldly possessions like we beings do. We always go after money, richness, and all these possessions. That poet called the desire for possession is madness. It's what? Insane. It is what? Here, this word dimension, demented, dementia. When we forget everything, we are demented with it. We forget once we look at money, we forget everything. That should not be there. Then no animals kneels to another as all are equal. Yes, but in human beings there is always strata. है ना, लोगों पर तो हमेशा स्ट्रेटा बनी रहती कि मैं इससे अमीर हूँ, मैं इससे और ज़्यादा मतलब पावरफुल हूँ, यही बना रहता है इंसान और अपने घमंड में चूर हो जाता है. लेकिन जानवरों में ऐसा कुछ नहीं है. Neither do they kneel their ancestors who live in the mortal world thousands of years ago. जो अपने एंसेस्टर्स हैं उनको उनके आगे भी नील नहीं करते और अपने आगे भी नील नहीं करते. दिस एड्स टू देयर रीजन ऑफ बीइंग हैप्पी. इसलिए वो हैप्पी और कंटेंटेड है. द पोएट ऑल्सो फील्स दैट ह्यूमंस वर वंस लाइक एनिमल्स. हम भी तो एनिमल्स जैसे ही थे, इनोसेंट, पीसफुल, सिंपल. बट दिस क्वालिटीज ही कॉल्स टोकन्स हैव बीन लॉस्ट इन ह्यूमंस बट स्टिल रिमेन्स इन द एनिमल्स. और इंसानों में तो ये चीज़ खोई गई है बिल्कुल. ये टोकन जो था ये खो गई है बिल्कुल. ये जो टोकन की बात करते हैं हम, जो ये जो सिंप्लिसिटी था और जो इनोसेंस था और पीसफुलनेस था, ये सारा चीज़ गायब हो गया इंसानों की दुनिया से. बिल्कुल ही गायब हो गया, थोड़ा सा भी नहीं रह गया है. सभी के पास टेंशन है, सभी के पास सिंप्लिसिटी नहीं है. अब इनोसेंट कोई नहीं रहा है और कोई पीस नहीं चाहता, इसलिए लड़ाई झगड़ा करते रहता है हर समय. सो आई वॉन्डर वेयर दीज टोकन. और ये मुझे लगता है कि ये टोकन्स कहाँ चले गए हैं. लेकिन जानवरों में अभी भी ऐसा नहीं है. जानवर मिलके ही रहते हैं और इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहता. सो द पोएट इज अमेज्ड दैट एनिमल्स स्टिल पोजेस दीज गुड क्वालिटीज. He too once possessed them but lost them due to negligence. और negligence के कारण ही आज इंसान कितना गंदा जिंदगी जी रहा है. और जानवर जैसे हैं वो खुश हैं, अपने जंगल में हैं, अपने खुश हैं जिस तरह से, क्योंकि उन्होंने अपनी जो टोकन है वो गुम नहीं किया. ठीक है, अपनी गलतियों को गुम नहीं किया, अपनी गलतियाँ सदा अपने पास ही रखा. लेकिन इंसानों ने क्या किया, अपनी गलतियों को साथ गुम ही कर दिया. तो वो सीखेगा कहाँ से, आप बताओ. कुछ सीखना नहीं है और आगे बढ़ना ही नहीं है और नेग्लिजेंट रहना है. ठीक है ना. तो अपनी गलतियाँ आगे रखेगा तभी तो. गलती मानने के लिए तैयार ही नहीं है इंसान, नेग्लिजेंस. तो साथ में वो गलतियाँ और करते जाता है. जबकि एनिमल्स बिल्कुल अपनी गलतियों को उन्होंने सुधार दी है साथ में, और वो उन्होंने गलती की भी नहीं है. वैसे तो जैसे थे वो पहले, अभी भी खुशहाल हैं, अभी भी जंगलों में घूम रहे हैं आराम से. कोई उनका आज़ादी नहीं छीन सकता. लेकिन हम इंसान जो है ना, दूसरों की भी आज़ादी छीन लेते हैं और ना अपना जीते ना दूसरों को जीने देते हैं. तो वॉल्ट विटमैन यही बोल रहा है कि हमारे से तो बहुत अच्छे हैं, बहुत बेहतर हैं एनिमल्स, उनका लाइफ बहुत अच्छा है. ठीक है. सो दिस इज द एंटायर poem. Hope you have understood.